हेलो नमस्कार, आई हो आप सब अच्छे होंगे। मैं भी अच्छा हूँ साथियों। आज हमारे विद्यालय साथियों उत्तर माध्यमिक विद्यालय हैबड़ों से हमारे बच्चे जो है मुकुंदपुर सफारी चिड़ियाघर देखने जा रहे हैं साथियों। और हम यहाँ से प्रस्थान कर चुके हैं अपने विद्यालय से और बस में हमारे बच्चे जो है सुरक्षित बैठ चुके हैं साथियों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। तो साथियों जो है नमस्कार, महाराजा जूदेव मुकुंदपुर चिड़ियाघर जो है हम लोग जो है व्हाइट टाइगर मुकुंदपुर चिड़ियाघर पहुंच चुके हैं और हमारे बच्चे ये पीछे पीछे आ रहे हैं और हम जो है बच्चों को अंदर ले जा करके वन प्राणियों का दर्शन कराएंगे। आप हमारे वीडियो बने रहिएगा, वीडियो का लेटेस्ट अपडेट जो है हम समय समय पे आपको देते रहेंगे। धन्यवाद साथियों। नमस्कार, जो है हम अभी जो है यहाँ ऑफिस से जो है अनुमति ले लिए हैं और अब मैं जा रहा हूँ अपने बच्चों को लाइन में लगा करके और सीधे जो है अभी ये बच्चों को जो है 10 रुपये के हिसाब से जो है टिकट यहाँ पे लगेगा और इसके बाद बच्चों को हम अंदर लाएंगे साथियों और अंदर का पूरा नज़ारा आपको दिखाएंगे। हमारे वन प्राणी यहाँ मुकुंदपुर चिड़ियाघर में कौन कौन से हैं। ओके साथियों, तो वीडियो पे हमारे जरूर बने रहिएगा साथियों, वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। ओके, तो साथियों फाइनली जो है हम चिड़ियाघर में प्रवेश कर चुके हैं और हमारे बच्चे यहाँ पे आ चुके हैं साथियों। और हम आप सभी को जो है हमारे वीडियो पे बने रहिएगा। अब मैं वन प्राणियों का दर्शन कराऊंगा आप सभी को। देखिए साथियों, वहाँ पे जो है पिंजरे के अंदर जो है शेर कैद है, यहाँ से हम देख पा रहे हैं। थोड़ा सा दूर है, थोड़ा सा हम इसको जूम करके आपको दिखाते हैं, जूम करके आपको दिखा रहे हैं साथियों। देखिए वहाँ पे पिंजरे के अंदर टहल रहा है, देख लो। और यहाँ पे एक बैठा हुआ है, यहाँ पे 2 जोड़े हैं। चलिए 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 चलो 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 उधर देखो, ठीक है ना, अच्छा लग रहा है ना। सभी बच्चे एक साथ रहेंगे, बस अपने दोस्तों के साथ रहेंगे, अपने टीचर के साथ रहेंगे, कहीं इधर उधर भटकने की कोशिश मत करेंगे। देखिए साथियों, फाइनली जो है हम महाराजा मार्तंड सिंह जूदेव सफारी मुकुंदपुर में आ चुके हैं। यहाँ पे देखिए जो है बाघ किस तरह जो है पिंजरे में कैद है और हमारे सभी बच्चे देख पा रहे हैं, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। आप सभी देखिए किस तरह जो है घूम रहा है, हम दिखाने का कोशिश करेंगे। देखिए किस तरह जो है चहलकदमी कर रहा है, हम लोगों को अपना दिव्य दर्शन दिखा रहा है। तो देखिए साथियों, ये जो है शेर जो है किस तरह जो है वहाँ पे पानी पी रहा है। देखिए, हाँ ये गब्बर शेर है, किस तरह जो है। हाँ हाँ, इसके बाल नहीं है, ये शेरनी है। हाँ जी जी, देखिए किस तरह जो है पानी पी रहा है। थोड़ा दर्शन करा दो, इधर घूम जाओ। राजा, जंगल का राजा शेर, थोड़ा घूम जाओ प्लीज। बस ज्यादा नहीं होगा, हाँ देखिए बैठा है। चलिए ठीक है, चलिए। तो साथियों देखिए यहाँ पे भालू बैठे हैं, एक वहाँ पे बैठे हैं गेट के सामने और एक यहाँ जो है आराम कर रहे हैं। ये आराम फरमा रहे हैं, वहाँ देखिए जो है दिखाई नहीं दे रहा है लेकिन आराम कर रहे हैं। और एक वहाँ गेट के सामने, हम थोड़ा सा जूम करके आपको दिखाते हैं। देखिए यहाँ पे, ये देखिए, आप लोग दर्शन कर लीजिए, बहुत मुश्किल से हम लोग यहाँ पहुँच पाए हैं। तो देखिए हमारे कैमरे में जो है तेंदुआ कैद हो चुका है और वीडियो के माध्यम से आप लोग देखिएगा। दिख रहा है ना, देखिए ना, दिख रहा है, शोर मत करिएगा, देख रहा है ना, देखिए ना, आँख ही निकाल रहा है। अभी बच्चा है लगता है ना। हाँ अभी बच्चा है, देख भी रहा है एकदम सामने में। आ जाओ, बुलाना नहीं ना, वो देख रहा है कितने लोग हमको देखने आए हैं, हम कितने सुंदर हैं, है ना। बहुत बढ़िया।
हाँ देख रहा है, सोच रहा है, अनुभव कर रहा है ना। आ जाओ, बहुत बढ़िया, आने दीजिए। वो दिव्य दर्शन देने के लिए आ रहा है, आने दीजिए। केवल आप लोग चुप रहना, है ना, हल्ला नहीं करना बेटा, आ जा। हाँ तो देखिए साथियों जो है, देखिए यहाँ पे जो है ये चीता आ गया है और दिव्य दर्शन कर लीजिए आप सभी। देखिए जो है आपको दिव्य दर्शन के लिए यहाँ पे आ चुके हैं ये। कोई सीटी बजा रहा है। सुखद बोला था ध्यान रे, पानी पीने जा रहे हैं। पानी रोज ना आराम से। हाँ चलो इधर, वहीं पे रुकना, चलो। वेलकम वेलकम, वहीं पे रुक जाओ आगे। हाँ तो साथियों जो है हम जो है अब यहाँ से हम प्रस्थान कर रहे हैं चिड़ियाघर से। जो है अब हमारे बच्चे सभी प्रकार के वन प्राणियों का जो है यहाँ पे दर्शन कर लिए हैं और अब हम लोग जो है फाइनली जो है सीधी के लिए यहाँ से रवाना हो रहे हैं। सारे बच्चे हमारे जो है वन प्राणियों का दर्शन कर लिए हैं। यहाँ बहुत अच्छे अच्छे वन प्राणी हम लोगों ने देखा। तो मैं कहना चाहूँगा कि आप लोग भी यहाँ आइए, कभी देख जाइए वन प्राणियों को जो है। अब हम लोग फाइनली जो है घर के लिए निकल रहे हैं, अपने डिस्ट्रिक्ट के लिए जो है। अब सारे बच्चों ने हमारे जो है वन प्राणियों को देख लिए हैं और बहुत अच्छा स्थान है। यहाँ का जो वातावरण है, जंगली जानवरों का, वन प्राणियों का जो है हम लोगों ने देखा, बहुत अच्छा लगा। कभी आप लोग भी आइए, यहाँ घूम जाइए।